दोस्तों क्या होगा अगर हम अलग अलग टायरों में हवा भर दें और उसके ऊपर 80 टन का रोड रोलर चढ़ा दें गाइस, तब उन ट्यूब से कितनी तेज फटने की आवाज आएगी और क्या वो फटेंगे या फिर नहीं। इस एक्सपेरिमेंट को किया हमारे दिलराज भाई ने, इस वीडियो का सारा क्रेडिट भी इन्हीं को जाता है। तो हमने ट्यूब में हवा को भर दिया है, चलिए इस पर रोड रोलर को चढ़ाते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना। ठीक दोस्तों, जैसे रोड रोलर को ट्यूब के ऊपर चढ़ाया जाता है तब यहाँ पर कुछ ऐसी आवाजें आती हैं। एक्सपेरिमेंट कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कहना न भूलिएगा।